गर्मी का मौसम था। सूरज आग उगल रहा था। एक तोता पेड़ की डाली पर बैठा प्यास से परेशान था। तभी उसने देखा कुछ बच्चे ठंडी बर्फ बेच रहे थे। तोते के मन में आइडिया आया। वो उड़कर पास की झील से ठंडा पानी लाया, उसमें नींबू और नमक मिलाया और तोते की ठंडी बर्फ बेचने लगा। धीरे धीरे सब जानवर उसके पास आने लगे। दिन भर में उसने खूब बर्फ बेची और पेट भरकर खाया। सीख, मेहनत और समझदारी से हर मौसम में खुश रहा जा सकता है। सन एंड आइस।